गेलचोद, अब तक सो रहा है रे? खड़ा हो और जा मेरे लिए समुंदर से मेंढक पकड़ ला रे। ठीक है माँ, जाता हूँ। साला किस देश में पैदा हो गया रे? बार बार कुछ पकड़ के लाना पड़ता है रे। अब जल्दी से मेंढक पकड़ के माँ को खुश कर दूंगा रे। ए मेंढक, अपनी जान प्यारी है तो चुपचाप चल मेरे साथ रे, वरना तुझे जान से मारूंगा रे। लगे माफियास कदे माँ, बाहर आओ रे, देखो मेंढक लाया रे। अरे वाह रे, तू तो मेरा चादर मोड़ है रे।